आजा आजा बताता हूँ। तो हुआ ये, गन्स और मिठाई दोनों लेके पहुंच गए कमांडो हॉस्टल। तोड़ा गेट, दिया नंगे बच्चे को खौफ, और जैसे ही अरोड़ा का दरवाजा खोला, एक हाथ विस्की, दूसरे में सिगार, अब ये सब। ड्रग्स इन कॉलेज। अविनाश भी कांड। वो साक्षात एस्कोबार है, ऐसा मैंने सुना है। बट ही लुक्स सो इनोसेंट। अबे लुक से क्या होता है, लुक से तो मैं भी मिलिंद सोमन हूँ, तो क्या हो गया क्या? मैंने सुना है वो अपने नए मैंसन बंछोड़ निवास, वहां से ड्रग्स का धंधा चला रहा है। तो तू टेंशन मत ले। Why would I not take tension? I'm moving in with him. तो उसकी बंदी बहुत हॉट है यार, बहुत। हाँ, आपने सुना होगा। नहीं ब्रो, मैंने देखा भी है। Hi. Actual Gandhi from Ghana. Yes, भैया। तू पक्का गाना था ना? हाँ। Oh fuck, विलायती पैंचो। अंदर आ जा यार, अपना घर समझ। इस घर का एक ही रूल है कि हर शाम को पैंचो होगी पार्टी। भैया, I don't drink actually. We'll change that. हाँ। भाई Hi. ये कौन है? Hi. I'm Akhil Gandhi. First year bachelor's in journalism and mass communication from sports quota. मैं घाना का बेस्ट बैट्समैन हूँ अंडर 19 और इंडिया में भी क्रिकेट खेलने आया हूँ। यहाँ भी बेस्ट बन के दिखाऊंगा। अपना प्राइवेट विराट कोहली है। प्राइवेट विराट कोहली कहाँ रहेगा? I thought it was just three of us, me, you and सस्ता गालिब हमारा समीर। समीर की कमरे में रह गई। आप अविनाश अरोड़ा हो? Well, they do call me that sometimes. Other times they just call me Chutiya. Okay, fine. Okay. But the point is, ये रहेगा सनी के कमरे में और bro, do not worry. ये बहुत ही plan and precision वाला move है। कैसे? देखो, extra बंदा मतलब extra पैसे, extra पैसे मतलब extra parties, extra parties मतलब हमारा घर हो जाएगा अमर। That's actually a good idea, dude. काफी intelligent. I did not expect that from you. Not funny. Nice. चल बे, ऊपर। Oh, by the way, one second. हमारा घर पे कल्चर है थोड़ा सा। Fuck पैंचो, चल टी-शर्ट उतार। Yep. It's a tradition. I thought ragging is now an offense. So you can't do this. It's so cute. You're so cute. ये ले यार। पैंचो तेरी रैगिंग नहीं हो रही है। हाँ। ये घर का वन एंड ओनली रूल है। अरे एडजस्ट होने देते हैं थोड़ा सा। एडजस्ट हो जा and then we do निकी इन पूछ। Okay. ओके। ओ भाई, ओए, अपना पासपोर्ट ले लिया। पासपोर्ट ज्यादा इंसान खो जाता है। चल। क्या तू ये बच्चों वाली ड्रिंक पी रहा है? हाँ? भैया मेरे लिए बेरा ठीक है, I'm cool. कूल तो तू बहुत है। पूरा बेंगलुरु ही कूल है पैंचो। नहीं? कूल? सॉरी, तेरा नाम क्या था? रिंजिंग रिंजिंग? रिंजिंग रिंजिंग, हाँ। एक गलत है। इसको नींद नहीं आ रही है? या वो मेरे को जबरदस्ती लेके आ गया। मैं कल इतनी देर से सोया, 4 बजे सोया मैं रात को। 4 बजे? ओए होए, 4 बजे सोया। कौन थी भाई? कहाँ मिली? बोल। इंस्टा आईडी तो बता उसका, देखो कैसे थी। भैया मैंने आपको बताया मैं इंस्टाग्राम पे नहीं हूँ। अरे यार अकेले यार, आज रात यार स्लीप डेफिसिट कंप्लीट करना था यार। मैडम सुनिए, फाइनल 4 बजे। पीपी क्या कर दिया छोरे ने? रोला काट दिया। तो सुन अब जाना कैंपेनिंग पे। कैंपस से मिटाना पाएंगे, पार्टी सबका पाएंगे। कैंपस से मिटाना पाएंगे, पार्टी सबका पाएंगे। There was a time when people would sit in front. हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, भाइयों और बहनों, लेडीज कॉलेज जेंटलमैन ना है। माय डियर सिस्टर्स, माई सेल्फ भाटी, आई एम लाइक योर फ्रेंड, लाइक योर ब्रदर. प्लीज सपोर्ट मी. आई वॉन्ट टू सपोर्ट यू. But what do you propose in your manifesto? देखो दीदी, मैनिफेस्टो उसमें तो क्या है कि आप प्रिंट आउट लगाकर कुछ भी लिख सकते हो, लेकिन ग्राउंड रियलिटी में आप Hi, we intend to do away with all the academic irregularities
and work towards the infrastructure redevelopment of this college. And as you are aware, Gaurav Bhati is heavily invested in the safety of our female students. And he will leave no stone unturned to deal with eve teasing and sexist behavior. Thank you. That was manifesto. Please vote for Bhati. Please support me. चलो भाई। नहीं तू तो डेंगजूम पापा निकला। I'm sorry for the intrusion. इंट्रूजन कोई बात नहीं, तू भाटी का खास है अब। Can I show you something cool? हाँ। ये कैसे हो गया? I mean, मुझे पता है कैसे हो गया, but रिया, I'm really sorry. I didn't mean to, यार। Sorry क्यों बोल रहा है? I've been wanting to thank you. मेरे बचपन का सपना था कि मेरा फ्रैक्चर हो जाए और प्लास्टर लग गया। My first fracture. I'm so excited. रिया कूद क्यों रही है? मैं कूद नहीं रही यार, मैं ऐसे ही चलती हूँ। पता है मेरा स्पॉन्डिलाइटिस फूट गया। क्या? नहीं मतलब वैसा ही कुछ। रिया क्या ढूंढ रही है यार? मिल गया। आराम से। खुजला दे। अच्छा एटलीस्ट लिख तो दे। मैं नहीं लिख रहा हूँ यार। लिख। क्या? आज मैंने अपने पूरे होशो हवास में स्पेलिंग हो शो ह वास वास में इस लड़की का पैर तोड़ दिया। रिया। हाँ। साइन कर दे। मैं साइन नहीं करूँ। ले। तूने मुझे फोन क्यों नहीं किया? यार तू फिर गिल्टी हो जाता, काम छोड़ के आ जाता। अब मैं कम गिल्टी हूँ? ये सर्दी जुकाम नहीं है यार, तेरा पैर फ्रैक्चर हुआ है। मैंने कहा था ना सुबह एम्स चलते। कहाँ गई तू फाइनली फिर? एम्स? एम्स? मैंने जब कहा था एम्स जाने को, मेरे साथ नहीं गई, किसके साथ गई? सैम यार वो नीचे सैम से ना तू फ्रेंडशिप तोड़ दे। देखो पता है वो कैसी गंदी गंदी अजनबी टाइप की पिक्चरें देखती है। वरुण। क्या वरुण? इधर देख के बात कर। I know you want to be independent, but this is not the time to be independent. वरुण। Shut up. यही तेरी प्रॉब्लम है, तू मुझे कुछ बताती ही नहीं है यार। वरुण। यार ये तूने मुझे बताया क्यों नहीं यार? दरवाजा बंद हो गया है। यार ये त्रिपाठी को भी आज ही जाना था। वरुण। बिट्टी सो जाना यहीं रात को। टुंडे यार मेरी 8 बजे की फ्लाइट है कल। तो एक ही रास्ता है। Okay, this was a chooty idea. Listen, I can't hold for long. अबे पागल है क्या? मैं गिर सकता हूँ। तू तो गिरा हुआ है और कितना गिरेगा? अबे कैसे चुड़ैल है यार तू? Okay, मैं छोड़ दूँ? Okay, I'm sorry. तू क्यों सॉरी बोल रहा है? मैं तुझे गिरा रही हूँ ना। क्योंकि मैं तुझे छोड़ के चला गया। अगर हम डेट कर रहे होते तो मैं तुझे कभी छोड़ के नहीं जाता। और हम डेट नहीं कर रहे इसलिए मैं तुझसे एक्सपेक्ट नहीं करती। Exactly.